हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप। एक बार फिर स्वागत है अपने चैनल हेल्थ ज्ञान विकास 24 में। फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे कोरेक्स डीएक्स सिरप के बारे में। कोरेक्स डीएक्स सिरप क्या होता है, क्या होते हैं इसके यूज, इसके साइड इफ़ेक्ट और इसके प्राइस और इसके डोसेज फॉर्म। तो आइए शुरू करते हैं। फ्रेंड, वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आप मेरी वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब किए मत जाना। अगर ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर करना फ्रेंड्स। तो आइए शुरू करते हैं। फ्रेंड, कोरेक्स डीएक्स सिरप बेसिकली खांसी के लिए यूज़ किया जाता है। एक बार ये जान लेते हैं कि इसमें होता क्या क्या है। तो फ्रेंड, इसमें होता है डेक्सामेथासोन, मॉर्फिन, हाइड्रोब्रोमाइड एंड क्लोरफेनामिन मैलिएट कफ सिरप। तो फ्रेंड्स, इसमें डेक्स्ट्रो मेथोफॉर्फेन फ्रेंड इसका बेसिकली यूज होता है कफ के लिए, और इसमें एक क्लोरफेनामाइन मैलिएट एक साल्ट होता है, तो उसका बेसिकली यूज होता है फ्रेंड्स एंटी एलर्जिक के लिए। मतलब जो थ्रोट इन्फेक्शन होता है, तो मतलब जो गले में खरांसें वगैरह होती हैं या फिर गले की खांसी होती है बहुत ज़्यादा, मतलब और जो कोल्ड हो जाता है, जुकाम वगैरह बहुत ज़्यादा, तो उस टाइम पर कोरेक्स डीएक्स सिरप का यूज़ किया जाता है। और श्योर थ्रोट मतलब जो गले में इन्फेक्शन हो जाता है या फिर गले की खरांसें होती हैं या फिर बोलने में तकलीफ होती है, गला बैठ जाता है, तो उस टाइम पर भी फ्रेंड्स कोरेक्स डीएक्स सिरप को दे सकते हैं। और काफ़ी बेस्ट है, रिजल्ट है इसका, और काफ़ी बेस्ट रिजल्ट मिलता है आपको बहुत ही अच्छे से। और सबसे बड़ी बात यह है कि अल्कोहल फ्री है, कोडीन फ्री है, तो इसमें कोई भी आपको नशा वाली प्रॉब्लम नहीं होगी। पहले एक कोरेक्स सिरप था, उसे बैन कर दिया गया था फ्रेंड्स। अब इसका दूसरा वेरिएंट है कोरेक्स डीएक्स नाम से है। जब से फ्रेंड्स ये कोरेक्स डीएक्स आया तब से ये अल्कोहल फ्री है, कोडीन फ्री है, तो इससे आपको बिल्कुल भी नशा या फिर किसी और जगह यूज़ नहीं कर सकते आप। इसको केवल थ्रोट इन्फेक्शन, ड्राई कफ, कोल्ड और सॉर थ्रोट में इसी में ही यूज़ कर सकते हैं फ्रेंड्स इसे। तो आप उस बात से बेचिंत रहें कि इससे नशा होता है, तो इससे नशा बिल्कुल भी नहीं होता है फ्रेंड्स। बहुत ही अच्छा सिरप है। तो आइए एक बार इसके डोसेज फॉर्म के बारे में बात कर लेते हैं हम लोग। फ्रेंड, इसके डोसेज फॉर्म में आप एक ढक्कन सुबह शाम ले सकते हैं खाना खाने के बाद, और गुनगुने पानी से लें तो काफ़ी बेस्ट रिजल्ट मिलेगा आपको। तो ये थे इसके डोसेज फॉर्म। फ्रेंड्स, एक बार बात कर लेते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो फ्रेंड्स, इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट भी हैं। इससे पीने के बाद आपको कुछ टाइम के लिए नींद जैसा लग सकता है, नींद आ सकती है, थोड़ी सुस्ती आ सकती है, क्योंकि इसमें क्लोरफेनामाइन मैलिएट होता है, तो थोड़ी ये सुस्ती देता है फ्रेंड्स। मतलब अल्कोहल फ्री है, कोडीन फ्री है, तो उससे तो आप बेचिंत रहें, लेकिन कभी कभी इससे थोड़ी बहुत नींद आ सकती है। तो नींद आने की प्रॉब्लम है इसमें, थोड़ी बहुत, ज़्यादा नहीं। तो एक ये साइड इफ़ेक्ट है इसका। और इसे पीने के बाद अगर आपको कोई दिक्कत लगे, जैसे वोमिटिंग, स्टमक पेन वगैरह, अगर ऐसी कोई दिक्कत लगे तो आप तुरंत डॉक्टर से कंसल्ट करें, और डॉक्टर के बिना सुझाव के आप कोई भी अपने आप मेडिसिन ना लें। बिना डॉक्टर के कोई भी मेडिसिन नहीं ले सकते हैं आप। कोई भी मेडिसिन लेने से पहले एक बार आप डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करें। बिना डॉक्टर की कंसल्ट की कोई मेडिसिन आप ना लें। हर वीडियो में बताता हूँ, उसमें ही बता रहा हूँ फ्रेंड्स। तो ये थे इसके डोसेज फॉर्म, साइड इफ़ेक्ट। अब एक बार बात कर लेते हैं इसके प्राइस के बारे में फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, इसके प्राइस हैं 132, मतलब 132 रुपये में आप किसी भी मेडिकल स्टोर पर आप ले सकते हैं। वेरी बेस्ट है, कोई भी दिक्कत नहीं आने, कोई भी दिक्कत आपको बिल्कुल नहीं आएगी इससे। तो खांसी के लिए बहुत ही अच्छा है, और गले में इन्फेक्शन हो गया तो उस टाइम पे भी आप ले सकते हैं। जुकाम हो गया है, कोल्ड हो गया बहुत ज़्यादा, तो उस टाइम पर भी आप कोरेक्स डीएक्स सिरप ले सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, ये था आज का रिव्यू कोरेक्स डीएक्स सिरप के बारे में। अगर आपको कोई भी दिक्कत लगे तो आप मेरे चैनल पर आ सकते हैं। मेरा चैनल है हेल्थ ज्ञान विकास 24। इस चैनल को फ्रेंड्स बिना सब्सक्राइब किए मत जाना, प्लीज़ इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। अगर कोई भी दिक्कत लगे आप तो मुझे कमेंट कर सकते हैं। और इस वीडियो अगर आपको थोड़ी भी अच्छी लगी तो फ्रेंड्स इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग फ्रेंड्स।